नमस्कार दोस्तों, हेमंत मोबाइल टेक्नोलॉजी में आपका स्वागत है। और ये है जियो का F320। इस सेल को बंदर ले गया था। इस सेट में चार्जिंग जैक, बैटरी कनेक्टर प्लस स्पीकर चेंज होना है प्लस बॉडी। देखते हैं किस प्रकार से चेंज होते हैं, आप देखते रहिए। सबसे पहले बैटरी कनेक्टर को चेंज करेंगे। इसमें थोड़ा सा फ्लैक्स लगाएंगे। फ्लक्स लगाने के बाद थोड़ा सा इसको फोल्ड करेंगे। देखिए दोस्तों, अब इसको हम किस प्रकार से सोल्ड करेंगे, आप देखते रहिए। थोड़ा सा फ्लेक्स लगा के सोल्डरिंग करेंगे इसको। 3 महीना को मुझे 2 से 40 में हेलो, वही नंबर है। यूपी से में है हेलो, जियो की सेवा ही तो है। इसके बाद आगे वाले जो पॉइंट है उनको भी सोल्ड करेंगे। देखिए दोस्तों, ये हमारा सोल्ड हो गया। अब हम सबसे पहले मोबाइल को चेक करेंगे कि ऑन है या नहीं। अगर ऑन है तो आगे का काम करेंगे इस पर। लगता है ये बैटरी डाउन है। अपनी दूसरी बैटरी से, नोकिया की बैटरी से चेक कर लेते हैं क्या कहते हैं। देखिए दोस्तों, अपने नोकिया की बैटरी से चेक करते हैं कि सेट ऑन है या नहीं। देखिए दोस्तों, सेट ऑन है। अब इसके लिए अगला हमारा जो पेयर है वो है चार्जिंग के लिए, क्योंकि ये हमारा हो चुका है। अगला सेटअप में हम इसके चार्जिंग जैक को चेंज करेंगे, क्योंकि चार्जिंग में भी दिक्कत है। उसके लिए हम इसके पत्ते को यहाँ से हटाएंगे ताकि मशीन से ये जले नहीं। देखो, वाटर डैमेज भी है थोड़ा सा, इसको हम बाद में क्लीन करेंगे। पहले हम इसका जैक को चेंज करेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा फ्लेक्स लगाएंगे और फ्लेक्स लगा के यहाँ देख सकते हैं F320 में इसके बराबर में, जैक के बराबर में माइक होता है। ज़्यादा हीट लगने से माइक ख़राब हो जाता है, तो इसके लिए हम माइक को सबसे पहले कवर अप करेंगे और कवर करने के बाद हम इसको हीट करके, हल्की सी हीट देके इसको निकालेंगे। देखिए आप किस प्रकार से हम इसको निकालते हैं। देखिए दोस्तों, हल्के हल्के हम हीट देंगे इसको। इतना हीट देना है कि हमारा जैक आसानी से निकल जाए, माइक भी जले। आप देख सकते हैं कि मशीन का जो रुख है वो थोड़ा सा माइक की तरफ ना रहे, तो ये दूसरी साइड में रहे, जिससे माइक ख़राब ना हो, क्योंकि माइक फिर बदलना पड़ जाएगा। देखिए, इसको हल्के हल्के हम हीट दे रहे हैं।
देखिए दोस्तों, हमने जैक इसका निकाल दिया है। अब हम इसको थोड़ा सा क्लीन करेंगे। ब्रश से एसीटोन डालकर इसको यहाँ से साफ़ कर देंगे। इसको दोबारा से हल्का सा फ्लेक्स डालेंगे। फ्लेक्स डाल के इसको क्लीन कर लेंगे। इसके बाद हम जैक लेंगे। जैक को लेने के बाद थोड़ा सा जैक के पीछे से हम सोल्ड करेंगे, थोड़ा फ्लेक्स लगा के। देखिए दोस्तों, इसको मैंने हल्का सा पीछे से सोल्डिंग कर दिया है और सोल्ड करने के बाद मैं यहाँ पर इस तरीके से बिल्कुल सेंटर में इसको रखूँगा। और सेंटर में रखने के बाद में आगे से हल्का सा इसको अंदर की ओर करेंगे ताकि हल्का ये सेट हो जाए, ताकि मशीन से लगाने पर दिक्कत ना हो। बस दोस्तों देखो, मैंने हल्का सा यहाँ सेट कर दिया है इसको। अब इसके बाद मशीन का काम है, ताकि ये कभी सोल्डिंग इतनी जल्दी टूटे ना, इसलिए मशीन से जैक लगाना चाहिए। देखिए दोस्तों, ये लग चुका है। और इसको बस थोड़ा सा पीछे से थोड़ा फ्लेक्स लगा के और इसको करेंगे थोड़ा सोल्ड। ठीक है। देखिए दोस्तों, ये यहाँ पे हमारा सोल्ड हो चुके हैं। ठीक इसी प्रकार से सारे हमने सोल्ड कर दिए हैं पीछे के लिए। और अब हम चेक करते हैं चार्जिंग के लिए कि चार्जिंग इसमें आई है या नहीं। सप्लाई हमारी आ चुकी है। अब बैटरी लगा के हम चेक करेंगे कि आगे क्या इसकी कंडीशन है।
देखिए दोस्तों, अब मैंने स्पीकर भी लगा दिया है, इसका चार्जिंग जैक भी लगा दिया है, बैटरी कनेक्टर भी लग चुका है, चार्जिंग सप्लाई आ चुकी है। अब मैं फिट करूँगा, उसके बाद इसको चेक करूँगा कि हाँ सारी चीज़ें ओके चल रही है या नहीं चल रही हैं। थोड़ा पानी का डस्टिंग थी इस पर, इसको क्लीन कर देंगे क्योंकि पानी थोड़ा डैमेज था कहीं ना कहीं पानी से। ठीक है, अब इसके बाद हम इसकी बॉडी को भी चेंज करना है। अब नई बॉडी हम इस पर लाते हैं, फिर असेंबल्ड करते हैं इसको। देखिए दोस्तों, नई बॉडी मैंने ले ली है, अब इसको असेंबल्ड करना है हमको। इसका लेंस हमने लगा दिया है, इसके बाद हम इसका डिस्प्ले का वो लगाते हैं। इसमें थोड़ी सी दिक्कत है, यहाँ पर इसका ये निकल रहा है, इसको काटना है। इसके बाद थोड़ी सी यहाँ दिक्कत है, इसको भी हम ठीक करेंगे। ठीक, इसके बाद इसका स्पीकर है, इसको भी इसमें फिट करेंगे। हमने यहाँ पर फिट कर दिया है और अब हम चेक करेंगे। अब देखो, इसको ऑन करते हैं, फिर देखते हैं कहाँ पर और क्या प्रॉब्लम है। सेट ऑन हो चुका है, जब तक मैं वीडियो रोकता हूँ। देखिए दोस्तों, फ़ोन चालू हो चुका है। अब इसमें हम चार्जिंग चेक करेंगे। ठीक है, चार्जिंग आ चुकी है। ठीक है, अब इसके बाद हम इसको स्पीकर और चेक करेंगे, इसमें करने दिक्कत थी। देखिए दोस्तों, इसका रिंगर भी ठीक हो गया, सारा सेल पूरा ओके करके हमने रख दिया है। ठीक है, और
हेमंत मोबाइल टेक्नोलॉजी में आपने जो वीडियो देखी उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आपसे यही है कि आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट देकर मुझे बताइए और आगे क्या करना चाहिए। धन्यवाद।